पंजाब में बाढ़ का कहर देखने को मिल रहा है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, 1900 गांव प्रभावित हो चुके हैं। इसी को लेकर प्रधानमंत्री मोदी बाढ़ प्रभावित राज्यों का दौरा करने वाले हैं। तो दिल्ली की कई बस्तियों में भी पानी भर चुका है। इसको लेकर राहत कार्य जारी। तो लगातार देश में भारी बारिश का दौर जारी है। पंजाब की बात करें तो बाढ़ का कहर मंडरा रहा है। 1900 गांव प्रभावित है। प्रधानमंत्री मोदी बाढ़ प्रभावित राज्यों का दौरा करने वाले हैं। दिल्ली की भी परिस्थितियां बेहद खराब है। ऐसे में बाढ़ से जनजीवन अस्त व्यस्त है, लेकिन प्रशासन और एनडीआरएफ की टीम लगातार अलर्ट मोड पर है और लगातार काम कर रहे हैं। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं,